Assalamu alaikum students, very good morning to you all. I welcome you all in the 6th standard. Let us start our first chapter, Introduction to History from Social Science, from History. This lesson introduces the meaning of history, the use of history, why we need the history. So, Introduction to History and also the use of history, why we need history, why we have to learn, why we have to know about the history, the sources from where we get the knowledge about history, and the formulation, the systematic sorting and arrangement of the events, etc., etc. The contributions of the Europeans in construction of history of India have been identified. Okay, now first and foremost question arises, what is history? History is a systematic presentation of past events. The events, the programs, the stories that have been occurred in our past, in previous decades, previous centuries. It introduces the journey of human beings. It tells the failures and success of humans in that journey. While explaining the historical incidents, the accuracy of time, place and person is maintained. That means when the incident took place, where and by whom, how the incident took place, where the incident took place. This would be clear. Without these clarities, history becomes a story. So, बच्चों आपका ये first chapter है 6th standard का, introduction to history. इसमें हम सीखेंगे कि history कहते किसे हैं और हमें history का इस्तेमाल क्यों करना चाहिए और हमें history कहाँ कहाँ से मालूम होती है और यूरोपियंस ने इंडिया के लिए क्या क्या काम किया. सबसे पहली बात तो ये कि हिस्ट्री कहते किसे हैं. सबसे पहला सवाल, हिस्ट्री का क्या मतलब. वो सारे चीज़ें, वो सारे कहानियाँ, वो सारे बातें जो पहले गुजर चुकी, पहले दौर में 100 साल पहले, 200, 400, 600, 800 साल पहले क्या क्या हुआ, हालात गुजरे, लोग कैसा थे, लोग कैसे थे, इंसानों का सफ़र कैसा था और वो लोग कामयाब कैसे होते थे, नाकाम कैसे होते थे, उनके ज़िंदगी में मामलात क्या क्या गुजरे, हालात कैसे कैसे गुजरे, वो सारी चीज़ों के बारे में पढ़ने को हिस्ट्री कहते हैं. वाइल एक्सप्लेनिंग द हिस्टोरिकल इंसिडेंट्स, ओके, पहले के जो हादसे गुजरे हैं, पहले के जो मामले गुजरे हैं, पहले के दौर में हालात जो गुजरे हैं, जब उन्हें समझने की ज़रूरत हमें पड़े तो हमें ये जानना हो कि अगर कोई एक स्टोरी अगर हम पढ़ें तो वो कहाँ पे अकर हुई, एक स्टोरी के बारे में अगर हम पढ़ें तो वो कौन सी जगह हुई और उस स्टोरी को शुरू किसने किया, उस स्टोरी का मेन कैरेक्टर्स कौन थे, इस सारी चीज़ों को बारे में क्लेरिफाई करने का नाम हिस्ट्री है, राइट. ये सारे इंसिडेंट्स के बारे में मालूम करने का नाम हिस्ट्री है. यानी पहले के दौर के जो हालात गुजरे, पहले के दौर के लोगों के बारे में, पहले के दौर के ज़िंदगियों के बारे में, पहले के दौर के हुकूमतों के बारे में, ये सारी चीज़ों के बारे में हमें जो जानकारी मिलती है उसे हम हिस्ट्री कहते हैं. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन अराइजेस, व्हाई वी वांट हिस्ट्री. व्हाट हैपेंस इफ यू टच द फ्लेम ऑफ फायर, इट बर्न्स. यस, दिस इज एक्सपीरियंस. विल यू अगेन टच द फायर, नो, बिकॉज यू हैव ऑलरेडी एक्सपीरियंस द बर्निंग सेंसेशन. Haven't you? Yes. We call this as a memory. Recollection and retention. And what will happen if human beings will not have memory at all? They would have committed the same mistake again and again. In this case, the progress of human beings is not possible. So, human being needs memory to progress. So, a society or a nation need memory to progress.
Is it inevitable? Then what could be assumed as memory for a society or a nation? This is called as history. Yes. History is like a memory that serves you to survive. History serves as a memory for a society and nation and state, and as well as for whole world. History is a record of a good and wrong decisions, joyful and sorrowful experiences, and the difficulties faced by our ancestors, the mistakes, etc., etc. Apart from this, it gives a warning regarding the future decision making process. The principles, the ethics, the ideologies, the manners, good and bad manners, the values, the ideologies, all this comes from the history and from our ancestors' lives, and they will be the role model and guidance for their descendants. So valor, adventures, patriotism and sacrifices will inspire, will influence either negatively or positively for the next generations. Moreover, by introducing our culture and heritage, history arouses the feeling of pride and honor for our nation and also for the world at large. Herodotus of Greece was the first to show the world how to construct the immensely valuable history. He is also considered as father of history. तो बच्चों यहाँ पे साहब हम फर्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन टू हिस्ट्री. हिस्ट्री के बारे में मालूमात. सबसे पहले सवाल ये पैदा होता है कि हिस्ट्री है क्या. As we have learned in our chapter, it is a systematic presentation of past events. ठीक है, ये गुजरे हुए दौर के हालात को तरतीब से पढ़ने का नाम हिस्ट्री है. ठीक है, गुजरे हुए कहानियों को, गुजरे हुए हालात को, गुजरे हुए किस्सों को तरतीब से, सिस्टमेटिकली, ग्रेजुअली, ओके, स्टेप बाय स्टेप पढ़ने का नाम हिस्ट्री है. ठीक है, हिस्ट्री क्या करता है हमें हिस्ट्री ये मालूमात करता है कि पहले के दौर में लोग किस तरह रहते थे, उनके कामयाबी के बारे में, उनके नाकामी के बारे में, उनके फेल होने के बारे में, उनके सक्सेस के बारे में. वाइल एक्सप्लेनिंग द हिस्टोरिकल इंसिडेंट्स द एक्यूरेसी ऑफ टाइम प्लेस एंड पर्संस इज मेंटेन. जब भी कोई गुजरी हुई बात को कहा जाए हिस्ट्री में, तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है कि वो कौन सी जगह गुजरी, वो बात जिसका जिक्र हो रहा है वो कौन सी जगह पे गुजरी और कौन से वक्त पे गुजरी. ठीक है, और उस बात में, उस हालात में कौन से लोग शामिल थे, कौन से लोग उस हालात से, उस बात से, उस किस्से से जुड़े हुए हैं. एक हिस्सा अगर बोले हम, भाई हमारे घर में हमारे दादा, हमारे परदादा, हमारे दादी क्या कहते, गुजरे हुए वाकयात सुनाते कि पहले के दौर में, वो टाइम पे, इतने साल पहले और वो जगह पे, वो शहर में, तो हिस्ट्री को सुनाने के लिए तीन चीज़ें ज़रूरी है. पहली बात तो ये कि हिस्ट्री का जो वाकया, जो कहानी सुनाई जा रही है, वो कहानी कौन से जगह पे हुई, पहली बात तो ये, और कौन से वक्त पे हुई, कितने साल पहले हुई, दूसरी बात ये, और उस कहानी में कितने लोग शामिल हैं. द पीपल, द एक्यूरेसी ऑफ द टाइम एंड द प्लेस वेयर दैट event has been occurred. These three are the main and foremost parts of the history. इसके बगैर history incomplete है. ठीक है, अगर आप गुजरे हुए हालात को जानना चाह रहे हैं तो ये जरूरी है कि जिस हालात के बारे में आप पढ़ रहे हैं वो हालात कौन सी जगह पे गुजरे, कौन से वक्त पे गुजरे, और वहाँ उस हालात में कितने लोग शामिल थे, उस वक्त कौन से लोग शामिल थे. तो ये सारे चीज़ें हिस्ट्री में हमें पढ़ने की ज़रूरत है, और इसके बगैर हिस्ट्री इनकम्प्लीट है. नहीं, ये वाकया तो मुझे मालूम है लेकिन कहाँ पे गुजरा नहीं मालूम, ये अगर ऐसा कहेंगे तो वो हिस्ट्री नहीं, वो एक कहानी बन जाएगी.
हाँ ये वाकया तो है, लेकिन ये वाकया कब गुजरा?